अगर आप लोग मोतिहारी या शिवगढ़ से और चाहते हैं 34,500 पूरा फर्नीचर का सेट लेना तो सीधे आइए रॉयल फर्नीचर, जिसमें मात्र 34,500 का स्टार्टिंग प्राइस से पूरा फर्नीचर का सेट देने का हम लोग काम करते हैं। आज हम लोगों ने एक बहुत ही प्यारा लकड़ी का बेड रेडी करवाया। इस बेड की प्राइस की बात करें तो ये बेड पूरा सेट आपको मात्र 55,000 में हो जाएगा। इसके अलावा बेड में हम लोग कंप्लीट 10 ईयर का वारंटी और एक बात हमारे फाइनेंस का भी सुविधा है, जिससे इस बेड को हम लोग लोन पे भी प्रोवाइड करा देंगे। अगर इस तरह का प्रीमियम क्वालिटी का लकड़ी का बेड वो भी मार्केट से कम प्राइस में लेना है तो आइए एक बार रॉयल फर्नीचर, जो कि हमारा एड्रेस होगा फेनारा मोतिहारी बिहार। वैसे और एक बात, इस बेड की खासियत की बात करो तो इस बेड के दोनों साइड में इस तरह का तो बहुत ही प्यारा कैबिनेट बनवाया है। इसके अलावा बेड में मोर वाला डिजाइन बनवाया जो कि बेड के लुक को और इनहेंस कर रहा है। अगर इस तरह का प्रीमियम क्वालिटी लकड़ी का बेड लेना है तो आइए रॉयल फर्नीचर में बैठाएंगे दोस्तों।